इधर इस तरफ ये जगह भी अच्छी है। इधर ये घर वाले की मुर्गियाँ भी होती है और भी कोई पेट्स भी होते हैं, बिल्लियाँ भी इधर आती है। उधर से कोई चीज़ फेंक देते हैं तो खाना शाना भी खा लेते हैं, कोई चीज़ मिल जाते हैं तो इधर ही लगा। साथ में हॉस्टल भी है ना, तो दूसरा इधर ही लगा देते। इधर छाँव भी है, धूप भी ज़्यादा नहीं है। और ये देखें फवाद भाई जगह साफ करके रखें, ये सही अब हो इसमें गया। पानी भी डालेंगे। दूसरा लाइक ये अभी तीसरे के लिए कोई अच्छी सी जगह ढूंढते हैं जिस जगह में परिंदे भी ज्यादा हो। किसी दूसरे ब्लॉक में जाते हैं या उस तरफ इंग्लिश ब्लॉक में होगा है ना। या ग्राउंड की तरफ जाते हैं। चलो सही। अब हम जा रहे हैं किधर जा रहे हैं हम सब? इंग्लिश डिपार्टमेंट की तरफ। डिपार्टमेंट में जा रहे हैं, कोई दूसरी अच्छी सी जगह ढूंढने। ये ग्राउंड है, अगर इधर रख भी देंगे ना तो यहाँ पे तोड़ देते हैं। खेलते क्रिकेट खेलते उसपे लग के टूट जाएगा। परिंदे इधर भी ज्यादा उतरते हैं, लेकिन उधर उस साइड पर लगा देंगे ना, हाँ उधर दूसरी साइड पे सेफ भी रहेगा और तकरीबन 1 साल तो चल जाएंगे ना। चल जाएंगे इंशाल्लाह। पानी भी साल में डालना है। पानी रख रहे हैं अपने रूम के बाहर, लोग हमें देखेंगे तो नेकी हमजा सर आपको बुला रहे, सर इस खाली नहीं है। तो अभी हम तीसरे के लिए 3rd प्लेस ढूंढ रहे, वो हम अपने डिपार्टमेंट के सामने रखेंगे। सुबह आएंगे तो हमें पता लगेगा कि कोई नेकी का काम किया हुआ है। वो हम इधर अपने डिपार्टमेंट जिधर से स्टार्ट किए तो उधर रख लेते हैं। अपने डिपार्टमेंट में नहीं, उधर सामने रख लेते हैं। इधर मोटर के पास रखते हैं ना, मोटर के पास करके इधर रखते हैं। इधर वाटर पंप के पास है, इधर रख देते हैं। इसमें कोई बाजरा शाजरा कोई और चीज़ डाल इधर रखें, उधर दरख्त के नीचे रखेंगे, इधर रखें। गेट के सामने नहीं ना रखनी, वो अंदर रख देते यार। इधर तो जगह है पानी की, अंदर रख देते। उधर वो जगह अंदर एक पड़ा हुआ है आई थिंक। एक पड़ा हुआ है, हाँ इधर रख। फिर ये इतने मुसाफिर से परिंदे तोड़ते हैं ना तो कुछ नहीं होता, रख दे। इधर ही रख देते हैं एक। इधर बाजरे भी डाल देंगे सुबह, और वो पन्ने 3 हो गए। छोटी कोई ऐसी जगह पर रखते जाए भी नहीं होगा। मान कर रहे कैमरा मैंने ये रेपर गिराया था, लेकिन फिर मुझे याद है कि क्लीन पाकिस्तान अगर हम खुद साफ नहीं होंगे तो मुझे कभी भी साफ नहीं होगा। यूज डस्टबिन। डस्टबिन की हालत भी दो रहेगी, ये दोनों हमजा भाई रखेंगे। चलें आप रख लें, मैं रख लूँ, एक ही बात है। इधर एक ऐसी जगह पर रखते हैं ना जहाँ बहुत ज्यादा परिंदे हो, बहुत ज्यादा। यहाँ इंग्लिश डिपार्टमेंट में वो जहाँ पे फ्रूट लगे हुए थे ना, वहाँ पे जगह भी ज्यादा है और इतना कोई लगा भी नहीं। हम इधर रखने जा रहे हैं इंग्लिश के डिपार्टमेंट में। हमने सीधा रास्ता छोड़ के उल्टे रास्ते से आ गए, लेकिन आ गए कुछ ना। शॉर्टकट पाकिस्तानी है ना, क्या करें। पाकिस्तानी रास्ता। तो ये हम आ गए हैं इंग्लिश डिपार्टमेंट में। ये इंग्लिश ब्लॉक, डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश। इधर खाला जी कोई ऐसी जगह बताओ ना जिसमें ज्यादा परिंदे करते हैं। सुबह के टाइम पे आते हैं। सुबह के टाइम हाँ सुबह के टाइम पे आते हैं। इधर इस जगह पे ये जहाँ पे ग्रीन की घास है जी, हाँ उधर किसी छाँव पे रख देते हैं ना, हाँ। इस साइड पे रख देते हैं। थैंक यू। गुलाब का पौधा नहीं किस साइड उधर बस उधर ठीक, थैंक ये आंटी से हमने पूछा है कहाँ पे रखें अच्छी सी जगह हो। इधर रखेंगे, हाँ ये रख दिया है। इधर यहाँ पे पानी डालने कौन आएगा इतना दूर। पानी डालने यार आ जाएंगे, खाला को बता देंगे, वो रोज पानी डालेंगे। इसमें अभी से पानी डाल देते हैं। हाँ ये अब पानी डाल रहे हैं हम यहाँ से, ठंडा ठंडा पानी। पिंडे भी पियेंगे। बंदू को तो मिलता नहीं है फिल्टर का फिल्टर का। शुक्र है यार। ये हम जा रहे हैं पानी उधर ही। दूसरे में डालेंगे, फिर इसे आगे रखेंगे। ये पर के पानी। अभी इसके साथ बाजरा भी डालेंगे, जो वो हम इंशाल्लाह कल लेकर आपको मैं चीज। ओहो वाह ग्रेट अंजीर पके हुए खाए ना, दिखाएं इधर कैमरे में दिखाएं ना। ये अंजीर है, आप गिफ्ट ले लें। ये जन्नती फल है, जन्नती फल है। अभी
हमने धो लिए। कैसा है इसका टेस्ट? सिला होता है, सिला मिला है। सिला मिला है ना, टेस्ट कैसा है? टेस्ट अच्छे है। FSC ब्लॉक में। हाँ, हम जब पढ़ रहे थे तो इधर से ही मैंने किए, तो इधर बहुत ज्यादा परिंदे उधर से यार, इधर रखे। इधर रखें या उधर रखें? उधर। चलो सही है। चलता है? देखिए पानी पी। नहीं आएगा ना, मुझे पता है। यहाँ पे पानी पीने को नहीं मिलता, वैसे इंसानों के लिए नहीं मिलता, परिंदों को कहाँ से मिले? इधर ही रखिए। इधर रखते हैं। ये जगह सेफ भी है, कोई चीज आई तो इधर से वो करें। इसमें भी पानी डालना है, पानी डालने का टेंशन की कालें आ रही हैं। अब्दुलरहमान टेंशन। उधर उसी ब्लॉक से, इंग्लिश के ब्लॉक से पानी लेकर आते हैं, इसमें डालते हैं। हाँ। वो चीज देखते हैं ना। तो यार इधर से बोतल मिल गई, उधर से भर लाता ना, इतना फिर जाएगा यार उधर गिर जाता पानी, गिर। चल तू डाल ला, मैं कॉल कर लेता हूँ। ये फवाद भाई आ गए हैं, पानी लेके आ गए हैं ये। अब तो अब हम पानी डालेंगे पानी भी बड़ा दूर से मिलता है यार। हाँ ये तो है। कि किसी के जिम्मे लगा देंगे ना, अगर हाँ। सुबह कोई भी आएगा सबसे पहले तो किसी लड़के या किसी के जिम्मे लगा देंगे, इसमें पानी डालेगा। आज हम खुद कर रहे हैं, शुरुआत स्टार्ट है तो लोग हम बिस्मिल्लाह खुद करते हैं ना, अच्छे हाथों से, बरकत वाले। ये भर गए। हाँ। इसके साइडों पे हम डालेंगे ठीक है। क्या, बाजरा, हाँ। वो भी लेकर आएंगे। ये अब हम अपने डिपार्टमेंट में आ गए, तो पानी का प्रेशर बहुत ज़्यादा पानी है। भर रहे हैं, लेकिन ये एक जो जगह है ना, इसकी हम प्लेस चेंज कर रहे हैं। यहाँ पे क्लासेस भी है ना, बहुत चीज है अच्छी। ये डिपार्टमेंट ही हमारे है, इधर हम ही आते हैं वेले लोग। हाँ हाँ, इनके लिए और ले आएंगे NSB के ना। इसमें पानी बढ़ के गिर नहीं गिरेगा। नहीं गिरता है यार, इतना भी ना डर। इतने भी कमजोर हाथ नहीं गिरते। वो तो नहीं है, लेकिन इधर इस जगह रखते, इधर चिड़ियों की आवाजें ज्यादा है। सही है सही है। हाँ हाँ, इस जगह रख दिए। और दो और किधर रखे थे? दो उधर रखे थे, एक रास्ते में रखा था। चल सर। तो एक ये जगह दीजिए हमने रखी थी, अब इसमें पानी डाल रहे यार, बार बार जाएंगे। अब इसमें वो बाजरा भी डालेंगे, लेंगे दुकान से। आज नहीं ना लाया, कल लाएंगे ना। पानी कम पड़ गया उधर, नलके में उधर से लेकर आता हूँ। ये देखें फवाद भाई पानी कहाँ से ला रहे हैं, मेहनत करके इतने दूर से पानी ला रहे हैं। ये टेंशन का ही बाइक खड़ा है ना। टेंशन है भैया। हेलो, कैमरा साइड पे घुमाए। इधर कर रहे हैं हम। कोई बड़ी कतरी नहीं। चलो सही हो गया। बाजी को पता नहीं क्यों गुस्सा आ रहा है, हम तो अपना काम कर रहे हैं, रिजाइन जाम दे रहे हैं। चलो